नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल मैकेनिकल क्रूशियल में। तो आज का टॉपिक है हमारा बेसिक फ्यूल फीडिंग सिस्टम और द इंडक्शन सिस्टम। ठीक है, एसआई इंजन में बेसिक फ्यूल फीडिंग सिस्टम यूज़ होता है या फिर उसे हम कह सकते हैं इंडक्शन सिस्टम ऑफ द फ्यूल। ठीक है, डायरेक्टली हम सिलेंडर को फ्यूल सप्लाई नहीं करते, फ्यूल और एयर का मिक्सचर हम सिलेंडर को सप्लाई करते हैं। तो उस मिक्सचर को मतलब फ्यूल और एयर के मिक्सचर को हम चार्ज कहते हैं और चार्ज बनाने का काम करता है कार्ब्यूरेटर, और उस प्रोसेस को हम कहते हैं कार्ब्यूरेशन। तो बेसिकली दोस्तों, मैं कार्ब्यूरेटर की अगर डेफिनेशन इंग्लिश में कहना चाहूँ तो वो है कि भाई द डिवाइस विच सप्लाइज द मीटर्ड स्प्रे ऑफ फ्यूल मिक्सड विथ करेक्ट अमाउंट ऑफ एयर फॉर इफिशियंट कंबशन इन सिलेंडर एट ऑल ऑपरेटिंग कंडीशंस इज कॉल्ड एज अ कार्ब्यूरेटर। ठीक है, तो ये जो कार्ब्यूरेटर है मैंने दिखाया यहाँ पे, मतलब डब्बा ही दिखाया वैसे तो, लेकिन इसका डेफिनेशन आप समझ ले। द डिवाइस विच सप्लाइज द मीटर स्प्रे ऑफ फ्यूल मिक्सड विथ करेक्ट अमाउंट ऑफ एयर फॉर इफिशियंट कंबशन इन सिलेंडर एट ऑल ऑपरेटिंग कंडीशंस इज कॉल्ड कार्ब्यूरेटर। ठीक है, मीटर्ड स्प्रे ऑफ द फ्यूल सप्लाई करना, ये इसका काम होता है। और इस प्रोसेस को मतलब कार्ब्यूरेशन के प्रोसेस को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि द प्रोसेस ऑफ प्रिपरेशन ऑफ मिक्सचर ऑफ ऑटोमाइज्ड फ्यूल एंड एयर बिफोर एडमिशन टू द सिलेंडर इज कॉल्ड कार्ब्यूरेशन। मतलब द प्रोसेस ऑफ प्रिपरेशन ऑफ द मिक्सचर ऑफ ऑटोमाइज्ड फ्यूल एंड एयर बिफोर एडमिशन टू सिलेंडर इज कॉल्ड कार्ब्यूरेशन। इस प्रोसेस को मतलब चार्ज बनाने के प्रोसेस को ही हम कहते हैं कार्ब्यूरेशन। तो बेसिकली हम देखते हैं यहाँ पे फ्यूल टैंक दी है, एक एयर फिल्टर दी है। एयर अगर हम सराउंडिंग एयर हम लेते हैं मतलब, तो उससे फिल्टर करने के लिए एयर फिल्टर लगाया हुआ है। फ्यूल टैंक है, फ्यूल टैंक को भी फ्यूल फिल्टर यहाँ पे दिखाया हुआ है मैंने। उसके बाद में फ्यूल पंप होता है जो फ्यूल को पंप करता है कार्ब्यूरेटर के अंदर। एयर डायरेक्ट इनटेक होती है कार्ब्यूरेटर में। कार्ब्यूरेटर जो है कार्ब्यूरेशन के प्रोसेस से एक चार्ज बनाता है, वो चार्ज थ्रॉटल की मदद से हम इनलेट वाल्व के जरिए सिलेंडर में सप्लाई कर देते हैं। तो बात है कि भाई ये थ्रॉटल क्या है, यहाँ पे दिखाया हो मैंने, ये थ्रॉटल दिखाई दे रहा होगा आपको। तो ये थ्रॉटल मतलब क्या है, अब देखते हैं थ्रॉटल मतलब क्या है। तो थ्रॉटल मतलब एक ऐसी मैकेनिज्म जिसके जरिए हम फ्लूइड फ्लो को मैनेज कर सके। थ्रॉटल इज अ मैकेनिज्म बाय विच फ्लूइड फ्लो इज मैनेज बाय कंस्ट्रिक्शन और ऑब्स्ट्रक्शन। और हम कह सकते हैं कि भाई इंजन पावर कैन बी इंक्रीज्ड और डिक्रीज बाय यूजुअली इट इज डिक्रीज। ठीक है, इंजन पावर इंक्रीज की जा सकती है या फिर डिक्रीज की जा सकती है, लेकिन बेसिकली यूजुअली हम डिक्रीज करते हैं थ्रॉटल की मदद से। ठीक है, और ये जो पाथ है इनलेट वाल्व तक जाने वाला, कार्ब्यूरेटर से इनलेट वाल्व तक जाने वाला, इसे हम कहते हैं इंडक्शन और द इंडक्ट मैनिफोल्ड्स। ठीक है, तो ये रही हमारी बेसिक फ्यूल फीडिंग सिस्टम और इंडक्शन सिस्टम। तो देखिए दोस्तों, ये मेरा पहला वीडियो है, आपको फोर्स नहीं करूँगा सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन कुछ कमेंट हो गए, कुछ इसमें गलती हो गई होंगी तो आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए वीडियो को, ताकि मुझे अगले वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिल सके। थैंक यू फ्रेंड्स।